तो दोस्तों ये हो गया होंडा यूनिकॉर्न, ठीक है ना। तो दोस्तों इसका हम लोग को टैंक खोलना है, ठीक है ना। ये टैंक बहुत यहाँ से देखें ऐसा अप एंड डाउन आता है। तो टैंक का जो रबर है हम लोग को जाम करना है, इसलिए हम लोग को ये दोनों पाइप खोलना पड़ा। पाइप खोलने से BS6 में देखे ऐसा तेल आता है, इसमें हम लोग को मालूम था, इसलिए ड्रम में भी घुसा दे। करीब 2 लीटर के आसपास है। थोड़ा पकड़ को हिलाते निकालते। तो दोस्तों BS3 BS4 नहीं है, BS6 है। एक्स ब्लेंड में भी ऐसा ही सेम सिस्टम है। तो हम लोग का अभी चेन स्पॉकेट भी नया लगाना है। चेन स्पॉकेट हम लोग का पास है यहाँ पे, इसके लिए देखिए कैसे चेन लॉक इसमें भी नहीं है, नया वाला में चेन लॉक नहीं है, तो हम लोग को फिट करना है। तो तेल डालते अब हम लोग टैंक को निकालेंगे, ठीक है ना। ऐसे निकाल देंगे, थोड़ा थोड़ा गिरता है, कोई दिक्कत नहीं। तो यही से हम लोग टैंक खुलते हैं, ठीक है ना। यूनिकॉर्न एक्स ब्लेंड चलो प्रोडक्ट से खुलते हैं और इसका प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाते हैं। हिलना नहीं चाहिए, आवाज़ करता है कभी कभी। है क्या पेट्रोल, देखो थोड़ा थोड़ा गिरेगा ही, थोड़ा बहुत गिरेगा ही, गिरने दो। तो फिर हम टैंक को उठाते हैं। कैनिस्टर का पाइप को खुलना पड़ेगा, तो फटाफट से खुल के रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग निकालेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों थोड़ा थोड़ा तेल गिरता है, गिरने दीजिए। चलो फुल मीटर का ऑयल, मतलब पेट्रोल जो देखा जाता है ना, ये ऑयल। चलो भाई खुल जा, खुल गया। खुलो, थोड़ा ऐसे पकड़, तो ना ऐसे पकड़ो, हाँ ऐसे पकड़ो। तो दोस्तों देखें यहाँ पे घाट बन गया ना, यहाँ पे घाट बन गया, इधर भी घाट बन गया। तो यहीं पे हम लोग कोई चीज़ लगाएं। देखें यहाँ पे रबर काट गया है, ठीक है ना। ये देखे रबर काट गया दोनों में हम लोग। अभी ये देखे दोनों काट गया, यही आवाज़ कर रहा था। टैंकी पकड़ो, थोड़ा यहाँ पे पकड़ो, ऐसे रखो, ऐसे, हाँ हाँ हाँ। तो दोस्तों इसका जो मेन रीजन था, जार्किंग में पड़ता था, घट घट आवाज़ था, ये टैंक के लिए। इसलिए हम लोग को देखें यहाँ का पाइप खुलना पड़ा। सारा तेल निकल गया, 2 लीटर था, निकाल लिया हम लोग। ऐसा ये सिस्टम तो BS6 में। तो फटाफट से हम लोग ट्यूब या ब्लैक टेप का मदद लेते हैं, ठीक है ना। फेविक्विक का मदद लेंगे और इसको अच्छा से सक्सेस करते हैं और इसको फिट करते हैं। जो घट घट प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। देखिए यहीं पे लगता था, अब थोड़ा ये करो, उठाओ, थोड़ा उठाओ, और देखें यहाँ पे दाग भी है, देखें यहाँ पे ये सब में जिससे खट खट आवाज़ आ रहा था, तो ये सॉल्व हो जाएगा। तो फटाफट से हम लोग इसको रिफायर करते हैं। टैंक फंसाने के बाद एयर फिल्टर भी सफाई करते हैं, फिर हम लोग चेन स्पॉकेट लगाते हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस चैनल में पर डे का 1-2 वीडियो अपलोड होते रहता है और बहुत सारा वीडियो डाला है। तो फटाफट से हम लोग टैंक का काम कर लेते हैं और ये बिल्कुल सक्सेस हो जाएगा। घट घट जो साउंड था यहीं से और यहीं से था, ये रबर दोनों देखें काट गया। इसको हम लोग अभी रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग रिपेयर कर लेते हैं। ट्रा करो, ये करो, कहाँ रे भाई, कहाँ गिरता है, खत्म हो गया। एक दोनों पाइप से निकलता ना, चलो गिराओ। नहीं है तेल क्या, नहीं है, चलो। दोस्तों देखिए हम लोग रिफायर कर दे ऐसे, ठीक है ना। देखें यहीं पे भी टेप मार दे, इधर ऊपर में भी टेप मार दे, अरे हो जाएगा फुल सक्सेस है, 90% फुल सक्सेस। तो हम लोग फटाफट से टैंक को फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तेल सब बाद में डाल देंगे, चलो फंसाओ। तो दोस्तों हम भी हाथ लगाएंगे, अभी थोड़ा बहुत फंसाओ। तो दोस्तों अभी हम भी हाथ लगाते, दोनों आदमी हाथ लगाते। तो टैंक का 12 नंबर बोल्ट टाइट हो गया। आप देखिए टैंक टाइट हो चुके हैं। तो फटाफट से हम लोग कैनिस्टर का पाइप लगा लेते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। फिर ये होगा पेट्रोल पाइप, मेन पाइप ही होगा। ये थोड़ा सा अगर रबर होगा तो इससे काम आएगा। तो फटाफट से दोनों लगाते। तेल मीटर लगाओ, इसका तेल मीटर लगा दो। ये जो वायर है दोस्तों ये हो गया, ठीक है ना। जैसे चाबी ऑन के पेट्रोल मीटर उठेगा फुल मीटर, ठीक है ना। तो देखे थोड़ा बहुत तेल गिरता है अभी। और तुम ये पहले जो महीन वाला इधर लगाओ और मोटा वाला इधर ये लगाओ, और हम कैनिस्टर का पाइप लगा लेते हैं। ये हो गया कैनिस्टर का पाइप। लगाओ सही से, लॉक भी अच्छा से फंसाना, पूरा फंस जाएगा। थोड़ा हिला हिला के फंसाओ, फंस जाएगा। फंसाना और थोड़ा जाएगा, हम फंसा लेते, रोको। तो दोस्तों फंस चुके हैं, अभी सिर्फ लॉक सा फंसा लेते हम लोग, ठीक है ना। नहीं फंसा ना, थोड़ा लॉक चापो, 4 के ऐसे फंसाओ ना,
तो रुको हम फंसा। तो दोस्तों देखिए लॉक बिल्कुल फाट चुका है, ठीक है ना, हाथ से नहीं फंसा तो प्लस का मदद लेना पड़ा, मगर फाट चुका है। इधर कनेक्टर का पैप भी लगा दिया। चलो इधर से हो गया इंजेक्टर, देखिए इधर से जाता है। चलो कोई बात नहीं, फटाफट से हम लोग अभी पैनल बाद में लगाएंगे, अभी हम लोग फटाफट से चेन स्पॉकेट सेट करेंगे। तो टैंक का जो काम था, घट आवाज़ था जर्किंग में, वो बंद हो गया, देखिए हिलना बंद हो गया, ठीक है ना। चलो इधर का काम कंप्लीट दोस्तों। टैंक का जो प्रॉब्लम था बिल्कुल 90% सक्सेस हो गया। कई वो थोड़ा ध्यान से खुलना होता है BS6 में, यूनिकॉर्न एक्स वेलेंट यही पाइप से पेट्रोल आता है, मोटा पाइप ना दोस्तों, 10 सेकंड में टैंक खाली कर देगा।